हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज की वीडियो में हम आपको बेस्ट बजट बियर्ड ट्रिमर के बारे में बताने वाले हैं। सो गाइस, ये है आपके सामने, आप इसको कह सकते हो हेयर कटिंग मशीन भी आप इसको बोल सकते हो। सो गाइस, आप इसको वायर और विदाउट वायर के भी यूज कर सकते हैं, यानी कि आप इसको चार्जिंग करके भी यूज कर सकते हैं और आप इसको वायर लगा के इन प्लग भी आप इसको यूज कर सकते हैं। सो ये सबसे बेस्ट है और ये आपके बजट के अंदर भी है। सो गाइस, आज की वीडियो में हम करने वाले हैं फिलिप्स के ड्योरा पावर BT 321115 की अनबॉक्सिंग और रिव्यू, और मैं बताऊंगा कि क्या ये आपको खरीदना चाहिए और ये अच्छा है या नहीं अच्छा है, और आप इसे कैसे आप हेयर कटिंग कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप सबसे बेस्ट हेयर कटिंग मशीन के बारे में सर्च कर रहे हैं जो आपके बजट के अंदर भी हो और सबसे बढ़िया भी हो और जिसे आप चार्जिंग के साथ लगाकर बिना वायर के भी यूज कर पाए और वायर के साथ भी यूज कर पाए, सो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक सारा देखिएगा। सो लेट्स स्टार्ट। सो गाइस, ये है आपके सामने फिलिप्स का BT 3211 ड्योरा पावर, और इसको मैंने खरीदा है अमेजोन की द ग्रेट इंडियन सेल से, जो मुझे पड़ा है 1299 रुपए का। बट शायद अब इसका प्राइस 200 रुपए यानी कि अब 1600 रुपए हो चुका होगा। बट आप इसे सेल के अंदर से 1300 रुपए के अंदर ही खरीद पाओगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो, इसके अंदर आपको 3 साल की यहाँ पर गारंटी मिल जाती है। और ये फिलिप्स की कंपनी है और फिलिप्स की कंपनी सबसे बेस्ट है। और यहाँ पर आप इसको चार्जिंग के साथ भी यूज कर सकते हो, यानी कि विदाउट वायर के भी यूज कर सकते हो और साथ ही में आप इसको वायर के साथ भी यूज कर सकते हो। सो अगर आप इसको यहाँ पर 10 घंटे चार्ज करोगे तो ये 1 घंटा आपको चार्जिंग की ये दे देगा विदाउट वायर के, और चाहे तो आप इसको वायर के साथ भी यूज कर सकते हो। और ये ड्योरा पावर के साथ आता है और साथ ही में ये फिलिप्स की कंपनी है। सो ये आपको बेस्ट बजट मिलने वाला है। सो गाइस, मैं इसको पहले ही ओपन करके देख चुका हूं। सो मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूं कि इसके अंदर आपको क्या मिलने वाला है और आप इसका यूज कैसे कर सकते हो और इसके अंदर क्या खास बात है। सो गाइस, ये है फिलिप्स का BT 3211। सो गाइस, ये है, मैं इसको पहले ही ओपन कर चुका हूं। सो मैं आपको इसको दोबारा से ओपन करके दिखाता हूं। सो ये आ जाता है आपके सामने आपकी मशीन। सो गाइस, ये है आपके सामने आपका डिवाइस। सो गाइस, आपके सामने ये मिल जाता है आपका डिवाइस। आप यहाँ पर इसकी सेटिंग्स को यहाँ पर चेंज कर सकते हो। सो गाइस, इसे आप 0.5 mm से लेकर 10 mm तक की यहाँ पर सेविंग कर सकते हो। और यहाँ पर आपको ये मिल जाता है बीच में पावर का बटन। सो आप इसको चार्जिंग के साथ भी यूज कर सकते हो और विदाउट चार्जिंग के साथ भी इसको यूज कर सकते हो। साथ ही में इसके साथ आपको एक चार्जर भी मिल जाएगा, जिसे आप इसको चार्ज कर सकते हो। और साथ ही में आप इसी चार्जर को लगाकर आप इसे विदाउट, यहाँ पर अगर आपकी बैटरी चार्ज हो चाहे ना हो, आप यहाँ पर इसको वायर के अंदर फिट करके भी आप इसको यूज कर सकते हो, यानी कि आप इसको एनी टाइम कभी भी यूज कर सकते हो। सो गाइस, आपकी मर्जी, आप चाहे इसको चार्जिंग में लगाकर यूज करें या फिर बिना चार्जिंग के ही आप इस वायर के साथ यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर आपको चार्जिंग की यहाँ पर केबल मिल जाती है। सो ये आपको पूरा चार्जर यहाँ पर मिल जाता है। सो आप यहाँ पर इसको फिट कर सकते हैं। साथ ही में गाइस, यहाँ पर आपको एक पाउच मिल जाता है जिसके अंदर आप इसको डाल सकते हो और आप इसको बड़ी आसानी से कहीं पर भी कैरी कर सकते हो। साथ ही में गाइस, इसके साथ आपको एक ब्रश भी मिल जाता है और आप यहाँ पे इस ब्रश से यहाँ पर इसको साफ कर सकते हो, इसको ओपन करके। सो अब इसकी और खासियत जान लेते हैं और इसका यूज कैसे करना है और इसकी बाकी सारी जानकारी सो अब जान लेते हैं। सो गाइस, अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, बाय BT 321115। सो गाइस, आप इसको खरीद सकते हो। सो गाइस, अब इसकी और खासियत के बारे में भी यहाँ पर अब जान लेते हैं। सो गाइस, ये है आपके सामने आपका डिवाइस। सो गाइस, ये है आपके सामने ये पावर का बटन। अगर आप इसके ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पर ये ऑन हो जाता है। तो गाइस, यहाँ पर ये ओपन हो जाता है और आप इसका यहाँ पर यूज कर सकते हो। और गाइस, यहाँ पर आप इसकी सेटिंग्स को यहाँ पर चेंज कर सकते हो। आप इसको 0.5 mm टू यहाँ पर 10 mm की यहाँ पर सेटिंग्स को इस टाइप से यहाँ पर चेंज कर सकते हो। आप इसको अगर यहाँ पर घुमाओगे और यहाँ पर आप इसकी सेटिंग्स को इस टाइप से यहाँ पर चेंज कर सकते हो। ये आपको 0.5 mm से 10 mm की यहाँ पर आपको सेविंग मिल जाती है और यहाँ पर आप इसको कर सकते हो। और यहाँ पर है ये पावर का बटन, और साथ ही में आपको इसको अगर आप रिमूव करना चाहे तो आप इसको भी रिमूव कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसको डाल भी सकते हैं। तो गाइस, आपने इसको इस टाइप से यहाँ पर डाल देना है और ये आपका आ जाएगा। और गाइस, आप इसको भी यहाँ पर ओपन कर सकते हो। सो गाइस, ये है, अगर आप जब आप यहाँ पर सेविंग कर लो सो आप यहाँ पर इसको भी रिमूव करके यहाँ पर इसको साफ कर सकते हो। सो गाइस, इसको ऐसे ही डायरेक्टली पानी से कभी मत धोना, इसको यहाँ से निकाल कर आपने इसको साफ करना है। सो गाइस, आपने इसको यहाँ पर निकाल कर यहाँ पर इसको साफ करना होगा। इसको आप डायरेक्टली ही पानी से मत धोना, इसको बाहर निकाल के ही आप इसे साफ करना। और साथ ही में जो इसके साथ आपको एक ब्रश मिला था, आप इससे भी इस टाइप से इसको यहाँ पर साफ कर सकते हैं और उसके बाद आप इसे यहाँ पर बड़ी आसानी से फिट कर सकते हैं। सो गाइस, इसको यहाँ पर आपने इस टाइप से लगा देना है और यहाँ पर आपका ये फिट हो जाता है और अब आप इसका यहाँ पर यूज कर सकते हो। सो ये काफी अच्छा है और यहाँ पर आप इसका यूज कर सकते हो क्योंकि इसके अंदर आपको 0.5 mm से लेकर यहाँ पर आपको 10 mm की यहाँ पर सेटिंग मिल जाती है। और ये शायद सबसे बेस्ट यहाँ पर होने वाला है क्योंकि आप इसको
विदाउट यहाँ पर वायर के यूज कर सकते हो और साथ ही में आप इसको वायर के साथ भी यूज कर सकते हो। सो आपको ये चार्जर मिल जाता है, साथ ही में यहाँ पर आपको लाइट मिल जाती है जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है। सो जब ये फुल हो जाएगा तो यहाँ पर आपको इस लाइट के जरिए यहाँ पर पता लग जाएगा और यहाँ पर आप इसके अंदर इसको चार्ज भी कर सकते हैं। आपने इस चार्जर को यहाँ पर डाल देना है और आप इसका यहाँ पर यूज कर सकते हो और साथ ही में वायर के साथ भी इसका यूज कर सकते हो। सो गाइस, जो इसके अंदर जो थोड़ी खराब सी बात है वो है कि आपको इसको 10 घंटे चार्ज करना पड़ेगा। सो गाइस, अगर आप इसको 10 घंटे चार्ज करोगे ये तभी 1 घंटा काम कर पाएगा विदाउट वायर के। सो गाइस, अगर आप इसका 1 घंटा यूज करना चाहते हो विदाउट वायर के, सो आपको इसको 10 घंटे तक चार्ज करना होगा। बाकी इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है, अभी तक तो ये ठीक ही काम कर रहा है। सो मैं आपको एक छोटा सा यहाँ पर एग्जांपल लेकर दिखा देता हूँ क्योंकि मैंने ये पहली बार खरीदा है। सो मुझे ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। बाकी ये काफी अच्छा है क्योंकि ये आपको वायर के साथ यूज कर सकते हो और विदाउट वायर के साथ आप इसका यूज कर सकते हो। तो गाइस, मैं यहाँ पर आपको एक छोटा सा एग्जांपल करके दिखाता हूँ। सो आप इसको सेट कर सकते हो, आपने कितने mm की यहाँ पर सेविंग करनी है या फिर आपने जो हेयर कटिंग करनी है उसके बाद आपने यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो ये काफी अच्छा है और आपकी मर्जी है, आप इसकी सेटिंग्स को यहाँ पर और भी ज्यादा चेंज कर सकते हैं और आप इसका यूज कर सकते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में तो मैंने सिर्फ इसकी अनबॉक्सिंग ही दिखाई है और आपको इसको कैसे यूज करना है और इसकी क्या खास बात है। सो गाइस, अगर आप इसके बारे में कुछ और पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।